सन, सन, सन का हिंदी अर्थ होता है शूर, पतंग, तपस, दिनकर, धूप या सूरज आईए दोस्तों आज हम इस वाट को समझेंगे कुछ एक्जेंपल के साथ इसका हिंदी अर्थ होता है सूरज गर्म है लेकिन जलता नहीं है इसी तरह दूसरा अक्जांपल है हमारा वही आर्थ पीश professors ओफ दा सन इसका हिंदी अर्थ होता है हम सूरज के टुकडे हैं इसी तरह तैसरो और आकरी अर्थ है हमारा You stare at the sun everyday इसका हिंदी अर्थ होता है आप प्रति दिन सूर्य को निहारते हैं तो दोस्तो उमीद करता हूँ इन इक्जेंपल के माध्यम से सन का हिंदी अर्थ काफी अच्छे समझ गयोंगे तो दोस्तो ऐसे ही इंग्रेजी शब्दों को हिंदी में समझने के लिए आप हमारे इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं धन्यवाद